ओ भाई गिर गई नीचे यार। कहाँ जा रही है? तुम्हें दिख नहीं रहा? अरे मैडम देख रहा था, जब तो 10 फुट पहले रोक ली। मैं तो सिर्फ आपको देख रहा था, आपकी स्कूटी कैसे गिरी। बेटा तू नाचती हुई लड़की को तो Like, खूब लाइक subscribe करता कर है, दिया। लेकिन आज देखती हूँ मेरे लिए तू Like, कितने लाइक सब्सक्राइब करता है। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माँ सरस्वती लिख दे। कैसे गिरी? अच्छा तुम मुझे देख रहे थे इसलिए मुझे तुम्हारी गंदी नजर लग गई और मैं गिर गई। ओ भाई हर थप्पड़ की- लगा दिया यार। कैसी लड़की है ये? कैसी